नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक शेर पेश खिदमत है, समात फरमाएं। कभी कभी यूं भी होता है कि तेरी याद बेहिसाब आती है। ये बारिश की ठंडी ठंडी बूंदें बन के अज़ाब आती है और तुझे सोचता हूँ, बस सोचता ही रहता हूँ। मेरी किस्मत में क्यों नहीं तू बन के साथी नायाब आती है। बहुत शुक्रिया दोस्तों।